तो गाइस जैसे आप अपने व्हाट्सएप को ओपन करते हैं और किसी को आप वॉइस करते हैं, ठीक है, तो जैसे ही आप किसी को वॉइस करते हैं तो आपकी अपनी वॉइस की आवाज़ नहीं आती। तो ये चेक कर सकते हैं, मैं किसी को वॉइस करूँगा, मैं आपको चेक भी करा सकता हूँ कि मेरी वॉइस की आवाज़ नहीं आ रही। तो ये मसला काफ़ी लोगों के आ रहा था, मैंने ये वीडियो आप लोगों के लिए बनाई है कि आप लोगों को इस वीडियो की समझ लग सके। चेक कर सकते हैं, मैंने वॉइस कर दी है, अब मैं आपको चेक करा दूँगा कि वॉइस की आवाज़ नहीं आ रही। ये चेक कर सकते हैं, मैंने वॉइस ऑन कर दी है और अब आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही। तो ये मसला काफ़ी लोगों के आ रहा था। तो अब आपने वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको इस वीडियो की समझ लग सके। मैं आपको एक ऐसी सेटिंग बताऊंगा कि आपकी वॉइस की आवाज़ आना स्टार्ट हो जाएगी। ये काफ़ी लोगों ने ऐसा वीडियो बनाई है, लेकिन काफ़ी लोगों की वीडियो सही नहीं होती। ये वीडियो परफेक्ट है। इस वीडियो में मैं आपको 100% बताऊंगा कि आपने अपनी वॉइस की आवाज़ को कैसे वापस लेके आना है और उसका क्या मसला है, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। वीडियो को आपने फुल वॉच करना है। वीडियो को अगर आपने फुल वॉच नहीं किया तो आपको समझ नहीं लगेगी। तो आपको मैं एक ऐसी सेटिंग बताऊंगा जो किसी ने भी नहीं बताई होगी। तो वीडियो को आपने फुल वॉच कर लेना है ताकि इस वीडियो की लास्ट तक मैं ऐसी चीज़ बताऊंगा जो किसी ने भी नहीं बताया होगा और आपकी आवाज़ जो वॉइस की आवाज़ है वो भी वापस आ जाएगी। वो आवाज़ जिसकी नहीं आ रही वो भी वापस आ जाएगी। तो टेंशन लेने की कोई बात नहीं, आपने ये वीडियो फुल वॉच करना है। वीडियो देखने से पहले आपने मेरे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लेना है और कमेंट में बताना है कि आपके व्हाट्सएप में कौन कौन सी सेटिंग की आपको समझ नहीं लग रही वो मुझे आप बताएं ताकि मैं आपको वीडियो बना के आपको समझा सकूं। तो चले स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपने अपने मोबाइल की सेटिंग में चले जाना है और थोड़ा स्क्रॉल करना, नीचे आपको ऐप्स का ऑप्शन नज़र आएगा। आपने सिंपली ऐप्स पर क्लिक करना है और यहाँ आपको सेकेंड नंबर पर मैनेज ऐप्स पर क्लिक कर देना है। जैसे आप मैनेज ऐप पर क्लिक करेंगे, यहाँ आपने काफ़ी सारी ऐप्स आपको मिल जाएंगी जो आपकी मोबाइल पर इंस्टॉल है, डाउनलोड है, ठीक है। आपने यहाँ अपनी व्हाट्सएप को ढूंढना है, व्हाट्सएप ऐप को ढूंढना है। लास्ट में होती है आपकी व्हाट्सएप, जो होती है लास्ट में होती है। तो आपने स्क्रॉल करते जाना है, जहाँ आपको व्हाट्सएप नज़र आए आपने वहाँ स्टॉप कर देना है। मुझे यहाँ नज़र आ गई है, लास्ट में मुझे नज़र आ गई है, आपने इसे क्लिक कर देना है। यहाँ आपको दो चीज़ें करनी है। पहली चीज़ ये है कि आपने फोर्स को, जो इसकी फोर्स है उसे आपने स्टॉप कर देना है। फोर्स स्टॉप पर क्लिक करके ओके पर क्लिक कर देना है। उसके बाद जो सेकंड वाला काम है उस यहाँ आपको क्लियर डाटा का नज़र आएगा। तीसरे नंबर पर क्लियर डाटा का ऑप्शन नज़र आएगा, आपने इसे क्लिक कर देना है। यहाँ आपको दो ऑप्शन नज़र आएंगे, क्लियर ऑल डाटा और क्लियर कैची। आपने क्लियर कैची करना है, ठीक है। अगर आप क्लियर ऑल डाटा करते हैं तो आपका जितना भी व्हाट्सएप में जितनी भी वीडियो फोटोज़ है, चैट है, वो सारी की सारी डिलीट हो जाएंगी। आपने ऊपर वाला नहीं करना, आपने क्लियर कैची कर देना है और ओके पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपने पता क्या करना है, आपने ऐप परमिशन पर जाना है। सिंपली आपने ऐप परमिशन पर जाना है, यहाँ आपको आ जाएगी, ठीक है। आपने सिंपली ऐप्स परमिशन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, यहाँ आपको जितने भी आपने परमिशन अलाउ की होगी वो नज़र आएंगे और जितने आपने परमिशन अलाउ नहीं की होंगी वो आपको नज़र आएंगी। नीचे आपको नॉट अलाउड, ये आपने परमिशन अलाउ नहीं की। ऊपर जो अलाउ लिखा हुआ है, जितनी भी आपने परमिशन वो अलाउ की हुई है। अब आपने पता क्या करना है, आपने ये करना है कि आपने जितनी भी परमिशन अलाउ नहीं की वो आपने सारी की सारी अलाउ कर देनी है, ठीक है। ये जितनी भी आपने परमिशन अलाउ नहीं की आपने सारी की सारी अलाउ कर देनी है। ये चेक कर सकते हैं कि आपके सामने मैं सारा कुछ कर रहा हूँ। वीडियो को अगर आपने स्किप किया होगा तो आपको समझ नहीं लगी होगी, ठीक है। तो ये मेरी एक सेटिंग थी, बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग थी। ये आपने सारी सेटिंग को कर लेना है। उसके बाद जो लास्ट स्टेप है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आपने अपना प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। आपने अपने मोबाइल का प्ले स्टोर को ओपन करके वहाँ चेक करना है व्हाट्सएप जो आपकी है वो अपडेट है कि नहीं है। आपने यहाँ व्हाट्सएप को सर्च करना है और व्हाट्सएप सर्च करने के बाद आपने व्हाट्सएप को चेक करना है कि व्हाट्सएप अपडेट है कि नहीं। ये चेक कर सकते हैं मेरी व्हाट्सएप अपडेट है। आपने ये सारे स्टेप करने के बाद आपने लास्ट में पता क्या करना है, आपने लास्ट में अपने मोबाइल को शट डाउन कर देना है। आपने अपने मोबाइल को रीस्टार्ट कर देना है, ठीक है। शट डाउन करने के बाद आपने 1 से 2 मिनट बाद अपने मोबाइल को दोबारा रीस्टार्ट करना है। जैसे ही आप रिस्टार्ट करेंगे, आपकी जितनी भी सेटिंग है व्हाट्सएप में, वॉइस की आवाज़ नहीं आ रही थी वो आपकी आवाज़ आना स्टार्ट हो जाएगी। ये जितनी भी मैंने सेटिंग बताई है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेटिंग है, ये कोई भी बंदा नहीं बताता, ठीक है। आपने ये सारी सेटिंग को कर लेना है। अगर आप ये सेटिंग करेंगे तो आपकी ये वॉइस वापस आएगी, ठीक है। अगर आप नहीं करेंगे तो आपकी ये सेटिंग वापस नहीं, आपकी वॉइस की आवाज़ वापस नहीं आएगी। तो आपने ये लाजमी अपनी सेटिंग को कर लेना है ताकि आपकी वॉइस की आवाज़ आ सके। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है, वीडियो को लाइक, चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें और आपने मुझे कमेंट में लाजमी बताना है कि आपको ये वीडियो कैसी लगी है और व्हाट्सएप की जो भी सेटिंग है वो मुझे बताया कि आपकी क्या मसला आ रहा है, तो मैं आपको मसला सॉल्व कर दूंगा। शुक्रिया, खुदा हाफिज़।